Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the blessed name of the Lord. Praise the blessed name of the Lord. Praise the blessed name of the Lord. Bless you, Jesus of Nazareth. Lord, we glorify you, glorify you, glorify you. Lord, we bless you, bless you, bless you, praise you, bless you. Thank you, Jesus of Nazareth. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, King of Glory. Thank you, King of Glory. Thank you, King of Glory. Hallelujah. Hallelujah. Khurme de darakht de vaang saadak le laavega jyon lubnan da saruvad da ovi vad da javega khurme de darakht de vaangar saadak le laavega jone vich lagaye gaye kar de paak khudavand de jone vich lagaye gaye. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Bless you, Jesus. Bless you. Bless you, Jesus. Bless you, Jesus. Bless you, Jesus. Bless you, Jesus. One second, please. ਪਾ ਦਿਓ 1110 ਦਾ ਪਾਓ ਪੈਟਰੋਲ ਪੈਟਰੋਲ ਗੱਡੀ ਬੰਦ ਕਰ 1010 ਦਾ ਪਾਓ ਕਿੰਨੇ ਡੰਗੇ ਆ ਪੈ ਜਾਏਗਾ 1110 ਦਾ ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀਸਸ ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀਸਸ ਥੈਂਕ ਯੂ ਅੱਲਾ ਲਾਰਡ ਵੀ ਬਲੈਸ ਯੂਰ ਨੇਮ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਜਸਟ ਹੈਂਗ ਔਨ 1 ਸੈਕਿੰਡ ਪਲੀਜ਼ ਲੈਟਸ ਗੈਟ ਅ ਕਾਰ ਰੀਫਿਊਲਡ ਪ੍ਰੇਜ਼ ਦ ਨੇਮ ਆਫ ਦ ਲਾਰਡ ਲਾਰਡ ਵੀ ਬਲੈਸ ਯੂ Lord Jesus, we bless you. Lord Jesus, we bless you, bless you, bless you. We bless you, Lord. We magnify your name. As you can see, आज हम travel कर रहे हैं, फिरोजपुर जा रहे हैं meeting के लिए. और रास्ते में मैं एक बड़ा अद्भुत, रोचक message आपको बांटना चाहता हूँ. तो please hang on. 1010 ਦਾ ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀਸਸ ਥੈਂਕ ਯੂ ਲਾਰਡ ਜੀਸਸ ਥੈਂਕ ਯੂ ਲਾਰਡ ਜੀਸਸ ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀਸਸ ਦੁਬਾਰਾ ਕਰੋ ਯਾਰ ਹਿੱਲ ਗਿਆ ਕੁਛ ਸ਼ਾਇਦ ਕਿਉਂ ਪ੍ਰਿੰਸ ਕਾਰਡ ਕਰੀ ਅੱਗੇ ਕਰ ਲਿਓ ਸਰ ਇਹ ਮਸ਼ੀਨ ਚ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਅੱਗੇ ਕਰ ਲਿਓ ਗੱਡੀ ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀਸਸ ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀਸਸ ਥੈਂਕ ਯੂ ਲਾਰਡ ਜੀਸਸ ਥੈਂਕ ਯੂ ਲਾਰਡ ਜੀਸਸ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਯੈਸ ਬ੍ਰਦਰ ਰਮਨ ਆਰ ਸਪਿਰਿਟਸ ਡੈਫੀਨਿਟਲੀ ਨੀਡ ਰੀਫਿਊਲਿੰਗ ਐਂਡ ਵੀ ਮਸਟ ਰੀਫਿਊਲ ਆਰ ਸਪਿਰਿਟਸ ਮਾਰਨਿੰਗ ਐਂਡ ਈਵਨਿੰਗ Hallelujah. Thank you, Jesus of Nazareth. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you, Jesus. Hallelujah. Dhanyawad ho. Jone vich lagaye gaye
कर दे पाक खुदावंद दे साधक वड्डी उम्र दे वेले मेवा देंदे रहनगे ज्यों लुबनान दा सरू वधदा ओ भी वधदा जावेगा हुरमे दे दरख्त दे वांग साधक ले लहावेगा। हालेलुया। आज मैं आपको एक बड़ा इंटरेस्टिंग संदेश परमेश्वर के वचन में से देना चाहता हूं। द चिल्ड्रन ऑफ द डेवल, शैतान के पुत्र। बाइबल परमेश्वर के पुत्रों की बात करती है और बाइबल शैतान के पुत्रों की भी बात करती है। बाइबल बात करती है ज्योति की संतान की, बाइबल बात करती है अंधकार की संतान की। हालेलुया, थैंक यू जीसस, थैंक यू जीसस। तो अब तो मेरी आवाज आ रही है साहब, सुनाई दे रही है। हालेलुया। अब मैं पढ़ता हूं आपके लिए 1 John 3:10, पहला यूहन्ना 3:10 आपके लिए पढ़ता हूं। 1 John 3:10, सुने ध्यान से। इन दिस द चिल्ड्रन ऑफ गॉड आर मैनिफेस्ट एंड द चिल्ड्रन ऑफ द डेवल। Whosoever doeth not righteousness is not of God, neither he that loveth not his brother. यूहन्ना बताता है कि परमेश्वर के पुत्र तो प्रगट हैं, परमेश्वर के पुत्र प्रगट हैं, they are manifest. और लिखा है and the children of the devil, और शैतान के पुत्र भी। फिर क्या बताता है, उनके ट्रेट क्या बताता है, उनके कैरेक्टरिस्टिक। Whosoever doeth not righteousness is not of God. The one who does not walk in righteousness and the one who does not do righteousness. जो धार्मिकता अपने जीवन में पैदा नहीं करता है, जो यहोवा का यशार नहीं है। तो मालूम यशार का मतलब क्या है, अपराइट, सीधे मार्ग पे चलने वाला। राइचस के लिए वर्ड है जदिक, जो धार्मिकता के, राइट स्टैंडिंग बिफोर गॉड, परमेश्वर के वचन, परमेश्वर के कलाम, परमेश्वर की विधियों, परमेश्वर के स्टैच्यू, परमेश्वर के न्याय, परमेश्वर की आज्ञा, परमेश्वर के ऑरेकल्स के अनुसार अपना जीवन जीता है, वह परमेश्वर का पुत्र है। लेकिन जो क्या करता है, राइचसनेस में नहीं चलता और अपने भाई से प्रेम नहीं करता, ही इज द चाइल्ड ऑफ द डेवल, वो है शैतान का पुत्र। हालेलुया। अब मैं परमेश्वर के वचन में से कुछ बातें आपके साथ बांटने लगा हूं। परमेश्वर का वचन क्या कहता है, हालेलुया। कौन है शैतान का पुत्र, परमेश्वर के वचन में क्या शिक्षा है शैतान के पुत्रों की। तो मैं आपको 21 ऐसी बातें बताने जा रहा हूं जल्दी जल्दी। प्लीज आप मार्क करते जाएं, चैट में लिखिएगा रेफरेंस बाइबल का, ताकि लोगों को परमेश्वर के कलाम से रेफरेंस मिल जाए, हवाले मिले कि कौन सी आयत में क्या लिखा है और उसका मतलब क्या है। 21 बातें शैतान के पुत्रों की बताने जा रहा हूं, सुनिए। सबसे पहली बात, पहला यूहन्ना 1:5-6, पहला यूहन्ना 2:11, दोनों वचन लिखिए। पहला यूहन्ना 1:5-6, 1 यूहन्ना 2:11। कौन है परमेश्वर के पुत्र जो अंधेरे में चलते हैं, जो अंधेरे के काम करते हैं और जो अंधकार में चलते हैं, वो शैतान के पुत्र हैं, परमेश्वर के पुत्र नहीं है। हालेलुया। जो शैतान की औलाद है, शैतान का पुत्र है, जो अंधेरे में चलता है, आप परमेश्वर को जान के, परमेश्वर से अद्भुत जीवन पाके अंधेरे में नहीं चल सकते। इफ़ यू प्रोफेस दैट यू आर अ चाइल्ड ऑफ गॉड एंड यू वॉक इन विलफुल डिसोबीडियंस एंड डिलिबरेटली यू चूज टू वॉक इन द डार्कनेस, यू कैन नॉट बी द चाइल्ड ऑफ द मोस्ट हाई। यू आर ऑब्वियसली द चाइल्ड ऑफ द डेवल
if you walk, if you have an innate propensity that pulls you towards darkness, and this is a sort of a habitual orientation of your life to be drawn towards darkness, and you willfully choose the path of darkness, you certainly are not the child of the light. You certainly are not the child of the Father, but you are the child of the devil. Hallelujah. Dusri baat. Dusri baat. Padhiye pehla Yohanna 1:8-10. Pehla Yohanna 1:8-10. Sune, kaun hai child of the devil? Pehla Yohanna 1:8. We therefore ought to receive such that we ought to be fellow helpers to the truth. Verse number 10. नहीं ये नहीं सॉरी फर्स्ट जॉन में से पढ़ना हमने फर्स्ट जॉन 1:10 मैं अभी आपके लिए पढ़ता हूँ मैं थर्ड जॉन से पढ़ने लगा था फर्स्ट जॉन पहला योना पहला अध्याय 8:10 सुनिए क्या लिखा है पहला योना पहला अध्याय का 8 इफ वी से दैट वी हैव नो सिन वी डिसीव आवरसेल्व्स एंड द ट्रूथ इज नॉट इन अस यदि हम कहें कि हमारे अंदर कुछ भी पाप नहीं है हालेलुया इफ वी से दैट वी हैव नो सिन इन अस देन वी डिसीव आवरसेल्व्स एंड देयर इज नो ट्रूथ इन अस और वर्स नंबर 10 इफ वी से दैट वी हैव नॉट सिंड वी मेक हिम अ लायर एंड हिज वर्ड इज नॉट इन अस हालेलुया तो जो ये कहता है कि उसके अंदर पाप नहीं है वो ही इज अ चाइल्ड ऑफ द डेविल सुनिए तीसरी बात Who is the child of the devil? The third trait, the third characteristic. Padhiyega aap. Pehla Yohanna 2 adhyay 3 aur 4. Pehla Yohanna 3 adhyay 22 aur 24. Aur Pehla Yohanna 5 adhyay ka 14 aur 15 vachan. Pehla Yohanna 2 ka 3 4, 3 ka 22 se 24 aur 5 ka 14 15. Kaun hai ye? Jo Parmeshwar ki aagyaon mein jeevan nahi jeeta. परमेश्वर के वचनों के अनुसार अपना जीवन नहीं बनाता मुंह से बातें बोलता है लेकिन उसका जीवन परमेश्वर के कलाम की बुनियाद पे नहीं बना है हालेलुया फॉलिंग टू प्लीज गॉड एंड कीप हिज कमैंडमेंट फेलिंग टू प्लीज गॉड एंड कीप हिज कमैंडमेंट जो परमेश्वर की आज्ञाओं में नहीं चलता है आपको मालूम प्यार क्या है क्या लिखता है थ्री जॉन सिक्स में क्या लिखा है तीसरा यूहन्ना के छठे वचन में लिखा है एंड दिस इज अगापे प्यार ये है दैट वी कीप हिज कमैंडमेंट्स कि हम परमेश्वर की आज्ञाओं में जीवन जिए परमेश्वर से प्यार करने का मतलब क्या है परमेश्वर की आज्ञाओं में जीवन जीना हालेलुया प्यार क्या है प्यार की डेफिनेशन क्या है टू लव हिज वर्ड ये जो कलाम है इस कलाम से आप प्यार करते हैं इस कलाम के अंदर जीवन जीते हैं हालेलुया तब आप यहोवा परमेश्वर से प्यार करते हैं हालेलुया चौथी बात फॉलिंग टू वॉक एज क्राइस्ट डिड फेलिंग टू वॉक एज क्राइस्ट डिड जब हम मसीह की तरह चाल नहीं चलते तब हम शैतान की औलाद हैं पहला योना 2 अध्याय का 6 वचन 1 जॉन चैप्टर 2 वर्स नंबर 6 जब हम परमेश्वर की यीशु मसीह की तरह चाल नहीं चलते तब वचन बताता है कि वो लोग जो प्रभु यीशु मसीह की तरह चाल नहीं चलते वो शैतान की औलाद हैं हालेलुया और फिर प्रभु का वचन क्या बताता है पांचवी बात हालेलुया हेटिंग एनीवन यदि आप नफरत करते हैं यू नो आप हो सकता है आप किसी को पसंद ना करें और आप उसके संग एसोसिएशन ना रखें दैट इज़ पॉसिबल आपकी सबके संग संगति नहीं हो सकती आप सबको पसंद नहीं कर सकते सब आपको पसंद नहीं करेंगे दैट्स फाइन लेकिन आपको नफरत नहीं करना है आपको मालूम हेट के लिए यहाँ पे बड़ा डीप वर्ड है जब आप घृणा करते हैं ए बॉर्न अगेन चाइल्ड ऑफ गॉड कैनॉट स्टूप टू सच डेरोगेटरी लेवल दैट ही वुड हैव वेनमस हेट फॉर समवन तो क्या लिखा है हेटिंग एनीवन पांचवी आदत पांचवा जो ट्रेट है
यदि आप नफरत करते हो, पहला योना 2:9, पहला योना 3:10-19, पहला योना 4:20, ये तीनों रेफरेंस प्लीज लिख दीजिए। हेटिंग एनीवन, नफरत करना, ये बताता है कि आप यू आर द चाइल्ड ऑफ द डेवल। पहला योना 2:9, पहला योना 3:10-19, पहला योना 4:20। हालेलुया। यदि आप, छठी बात क्या है, इफ यू आर अनेबल टू ओवरकम द डेवल, यदि आप शैतान पे जयवंत नहीं हो पाते अपने जीवन में, तो आप शैतान की औलाद हो। पहला योना 2:13-14 पढ़ लीजिए। यदि आप शैतान पे जयवंत नहीं हो पाते, आप शैतान के द्वारा प्रताड़ित किया और शैतान के द्वारा हराया हुआ मसीह जीवन जीते हैं, दैट मीन्स द सीड ऑफ द डेविल इज इन यू। हालेलुया। फेलिंग टू ओवरकम सेटन, पहला योना 2:13-14। सातवीं करेक्टरिस्टिक सुने, लविंग द वर्ल्ड एंड द थिंग्स इन इट, जो संसार और संसार की वस्तुओं से प्यार करता है। अब देखिए, ये वो जो फ्रॉड गॉस्पल सिखाते हैं ना, जिसके विषय में कुरिन्थियों की पत्री में प्रेरित पौलुस कहता है, अनदर जीसस, अनदर गॉस्पल एंड अनदर स्पिरिट, कोई और मसीह, कोई और आत्मा और कोई और सुसमाचार, जो प्रेरित कहते हैं हमने प्रचार नहीं किया, इसका प्रचार करते हैं, झूठे नबी, झूठे अपोसल, झूठे पापा डैडी, झूठे शिक्षक। तो प्रभु का वचन क्या कहता है यहाँ पे, देखें, पढ़िए, प्रभु का वचन क्या कहता है। प्रभु का वचन कहता है, पहला योना 2:15-17, पहला योना 3:1, पहला योना 3:13, पहला योना 4:5, ये पढ़ लीजिए रेफरेंस, पहला योना 2:15-17, पहला योना 3:1, पहला योना 3:13, पहला योना 4:5, इसमें क्या लिखा है, जो संसार और संसार की चीज़ों से प्यार करता है, उसके अंदर यहोवा का प्यार नहीं है, क्योंकि ये सारा संसार शैतान के वश में पड़ा है, ये पूरी दुनिया इल्यूजन है, मैट्रिक्स है, बेबलोनियन सिस्टम है। भाई और बहनों, आप इसमें रहते हो लेकिन इसके संग प्रीति नहीं करते। आठवां मैं कैरेक्टरिस्टिक आपको देना चाहता हूँ, आठवां शैतान के पुत्रों के अंदर आठवीं बात क्या होती है, लीविंग गॉडली फेलोशिप, जो एक ऐसी संगति जहाँ पे यीशु मसीह को ऊंचा किया जाता है, मनुष्य को ऊंचा नहीं किया जाता, एक ऐसी संगति जहाँ पे सच्चा कलाम बोया जाता है, एक ऐसी संगति जहाँ पे पवित्रताई का जीवन सिखाया जाता है, एक ऐसी संगति जहाँ पे तंग गेट, तंग फाटक और सकरे पथ पे चलना सिखाया जाता है, जो ऐसी सच्ची संगति को छोड़ता है, वो सर्टनली शैतान का पुत्र है। ये पढ़िए, पहला योना 2:19, योना बोलता है, वो निकल के हमारे में से चले गए, क्योंकि उनके अंदर यहोवा का बीज नहीं बल्कि शैतान का बीज था। हालेलुया। नौवीं बात क्या है जो बताती है शैतान के पुत्रों का चिन्ह, पहला योना 2:20-27 पढ़ लीजिए, पहला योना 2:20-27। इग्नोरिंग द ट्रूथ, आप सत्य का प्रचार नहीं करते, आप लोगों को प्रसन्न करते हैं, लोगों को एंटरटेन करते हैं, आप वो बातें लोगों को बताना चाहते हैं जो लोग सुनना चाहते हैं, वो नहीं बताना चाहते जो यहोवा लोगों से कहना चाहता है। मीठी मीठी बातें, बड़ी प्यारी प्यारी बातें, बरकत आने जा रही है, ब्रेक थ्रू आने जा रही है, और स्क्रिप्चर्स को आप आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट निकाल निकाल के लोगों के आगे पेश करते, पूरा परमेश्वर का वचन नहीं सिखाते, मतलब की बढ़िया बढ़िया मीठी मीठी बातें निकाल के लोगों को सिखाते हो आप। यू आर द पेडलर ऑफ द वर्ड ऑफ द लॉर्ड, परमेश्वर के कलाम को भ्रष्ट करते हो, करप्ट करते हो और झूठा कलाम सिखाते हो, इसलिए आप यहोवा के सच्चे एलची, सच्चे मैसेंजर नहीं हो जो ऐसा झूठा प्रचार करते हैं। हालेलुया। क्या लिखा है यहाँ पे, इग्नोरिंग द ट्रूथ, पहला योना 2:20-27। दसवीं बात जो शैतान के पुत्रों के विषय में, वो क्या है, दसवीं बात है डिनाइंग गॉड एंड जीसस। एक ऐसी डॉक्ट्रिन, मैंने आपको बताई फॉल्स डॉक्ट्रिन, मनुष्यों की शिक्षा और बदरुओं की शिक्षा, दोनों के विषय में मैंने आपको बताया, डॉक्ट्रिन ऑफ डीमंस एंड डॉक्ट्रिन ऑफ मैन। तो ये एरियनिज्म की सी टीचिंग है, एरियनिज्म, जो बताती है कि यीशु मसीह एक आत्मा है, वो बॉडी में नहीं आया,
तो क्या लिखा यहाँ पे, दसवीं बात, डिनाइंग गॉड एंड जीसस, जो पिता का इनकार करता है और उसके पुत्र यीशु का इनकार करता है। दूसरा यूहन्ना दो अध्याय, पहला यूहन्ना दो अध्याय उसका 22 और 23 वचन, 1 John chapter number 2 verse number 23, 22 and 23, पहला यूहन्ना दो अध्याय का 22 और 23। अब मैं 11वीं वचन देना चाहता हूँ। 11वां वचन क्या है शैतान के पुत्रों का, सुने, 11वीं बात, डूइंग अनराइचियसनेस, जो अधर्म के काम करते हैं, यहोवा के काम नहीं करते, अधर्म के पथ पे चलते हैं, दे हु एग्जीक्यूट अनराइचियसनेस, दे हु लिव अ लाइफ ऑफ अनराइचियसनेस एंड दे हु प्रोड्यूस द फ्रूट ऑफ अनराइचियसनेस। बाइबल सेज जॉन ही वॉज नॉट अफ्रेड टू नेम द नेम्स एंड राइट द एग्जैक्ट स्पेसिफिक ट्रेट्स characteristics of a child of the devil so that people can identify. Hallelujah. So kya batata hai wo? Wo batata hai doing unrighteousness. Pehla Yohanna 2 adhyay ka 29 vachan. 1 John chapter 2 verse number 29. 1 John chapter 3 verse number 30. Doing unrighteousness. Adharmikta paida karte hain. 12th, 12th characteristic of a child of the devil, शैतान के पुत्रों का 12वां characteristic क्या है? Making no effort to purify themselves. शैतान के पुत्र वो हैं जो अपने आप को शुद्ध नहीं करते, जिनके अंदर पवित्र जीवन जीने की चाह नहीं। Those who have lost any longing to live a pure life. They want to live a life of unrighteousness, lawlessness, lewdness, licentiousness, and they want to enjoy the sensual pleasures, bodily pleasures and the pleasures that the world can offer them. They certainly are the children of the devil. Hallelujah. Making no effort to purify themselves. Pehla Yohanna 3 ka 3. Pehla Yohanna 3 adhyay ka 3 vachan pad lijiyega. Making no effort to purify themselves. Jo apne aap ko shuddh nahi karte, pavitra jeevan jeena nahi chahte. 13वां मैं आपको करेक्टरिस्टिक बताता हूँ शैतान के पुत्रों का, सुने, 13वां करेक्टरिस्टिक, पाप में ही जीवन जीना, जो पाप में निरंतर लगे रहते हैं। सिन एंड इमोरालिटी बिकम्स द वे ऑफ देयर लिविंग एंड दे मेक नो एफर्ट टू कम आउट ऑफ दैट सिनफुल लाइफ। सिनफुल लाइफ स्टाइल बिकम्स द हॉलमार्क। पाप में ही जीवन वो निरंतर जीते हैं और दिखावे के लिए प्रेज द लॉर्ड हालेलुया भी करते हैं। तो पहला यूहन्ना 3 का 8 से 10 पढ़ लीजिए, पहला यूहन्ना 5 का 18 लिखा है, जो पाप करता है वो शैतान का पुत्र है। और यूहन्ना क्या कहता है? यूहन्ना कहता है कि परमेश्वर का बीज जिसके अंदर है, स्पर्मा वर्ल्ड है वहां पे, पहला यूहन्ना 3 की 8 में वहां पे लिखा है, ही दैट इज बॉर्न ऑफ गॉड डजंट सिन, हालेलुया, बिकॉज द स्पर्मा ऑफ गॉड, सीड ऑफ गॉड, जीरा हिब्रू में, परमेश्वर का बीज, जैसे मेरे पिता के बीज से मैं पैदा हुआ, ऐसे मेरे पिता यहोवा का बीज मेरी आत्मा में बना रहता है। हिज डीएनए अबाइड्स इन मी। यू नो व्हाट विल प्रोटेक्ट यू फ्रॉम सिनफुल लाइफ? द डीएनए ऑफ गॉड दैट रिजाइड्स इन यू। यू हैव टू रेप्लीकेट द डीएनए ऑफ गॉड। यहोवा के डीएनए को रेप्लीकेट करना है आपने। एडम का डीएनए खत्म होता जाना चाहिए आपके अंदर, और लास्ट एडम यहूशा हमशिया का डीएनए बढ़ता जाना चाहिए, रेप्लीकेट होता जाना चाहिए आपके अंदर। हालेलुया। क्योंकि यहोवा का डीएनए उसके अंदर बना है, इसलिए वो पाप नहीं करता। पहला यूहन्ना 3 अध्याय का 8 से 10 वचन, पहला यूहन्ना 5 का 18। तो जो पाप में विलफुली लगा रहता है भाई और बहनों, वो शैतान का पुत्र है। और 14वां ट्रेट सुने शैतान के पुत्र का, जो मर्डर करता है, मर्डरर, हत्यारे परमेश्वर के पुत्र हैं। और इसके ऊपर बड़ी गहरी शिक्षा है, मर्डर क्या है। हालेलुया। मर्डर की कई फॉर्म्स है। मर्डरर जो है, हालेलुया, कोख के अंदर बच्चे को अबॉर्ट करना भी मर्डर है। परमेश्वर की दृष्टि में
घृणित पाप है। ये इसी तरह है जैसे इसराइली लोग अपने बच्चों को, दे यूज टू पास देम थ्रू फायर, दे यूज टू ऑफर देयर फर्स्ट बॉर्न टू मोलेक। इट इज द सेम थिंग, यू ऑफर योर चिल्ड्रन टू द डेवल्स, टू द डीमंस। मर्डरर, पहला योना 3:12 और पहला योना 3:15, मर्डरर परमेश्वर के पुत्र नहीं है, डेफिनेटली वो शैतान के पुत्र हैं। हालेलुया। और पहला योना 3:17, मैं आपको बताता हूँ 15th ट्रेट क्या है शैतान के पुत्रों का। जब आप दूसरे पे दया नहीं करते, यू शट डाउन द बोल्स ऑफ मर्सी। आपके इधर अंदर ना, हमारे गहराई में, पेट में बोल्स ऑफ मर्सी हैं, करुणा के कटोरे हैं हमारे अंदर। ये करुणा और दया के कटोरे उमड़ते हैं, ऐसे उछलते हैं, किसी भाई को गरीबी में देख के, किसी भाई को ठंड में ठिठुरता देख के, किसी भाई को भूख में देख के, किसी भाई को किसी जरूरत में देख के, आपके अंदर करुणा का कटोरा अगर उमड़ता नहीं, आप अगर पैसे के प्रेमी हैं, पैसे से मोहब्बत करते हैं, पैसे इकट्ठे कर करके रखते हैं और पैसे से प्यार करते हैं, अपने भाई से प्यार नहीं करते, आप परमेश्वर की औलाद नहीं है। बता रहा है यूहन्ना, यूहन्ना क्या बता रहा है पढ़ लीजिए। हालेलुया, क्या लिखता है यूहन्ना? शटिंग बोल्स ऑफ कंपैशन, पहला यूहन्ना 3:17, यदि आप दया करना बंद कर देते हैं, अपने जरूरतमंद भाई की मदद नहीं करते, पैसे होल्ड करना चाहते हैं, तो आप शैतान की औलाद है। 16वीं बात यूहन्ना क्या लिखता है, शैतान की औलाद कौन है? जिनके अंदर विश्वास नहीं है, जो अविश्वास से भरे हैं, लैकिंग फेथ। पहला यूहन्ना 3:20-22, पहला यूहन्ना 5:14-15। आपको मालूम, प्रभु जब आपको खींचेगा अपनी ओर, तब आप प्रभु की ओर आएंगे। अपने बल से नहीं, अपने जोर से नहीं आ सकते, अपनी बुद्धि से, अपने ज्ञान से यीशु मसीह को चुनने की हिम्मत नहीं आप में। वचन में लिखा है, सबने पाप किया और परमेश्वर की महिमा से गिर चुके हैं, एक भी धर्मी नहीं है, एक भी बुद्धिमान नहीं है, सब भटक गए हैं। मनुष्य के अंदर प्रभु को चुनने की क्षमता नहीं है। तो सुनिए, सबसे पहले प्रभु को कदम लेना पड़ता है, वो आपकी ओर आता है, तब आप उसकी ओर आते हैं। प्रभु पहले अनुग्रह भेजता है, प्रभु पहले विश्वास का बीज आपके अंदर डालता है, तब आप प्रभु की ओर आते हो। हालेलुया। ये विश्वास जिसके द्वारा आपको मोक्ष मिलता है, जीवन मिलता है, छुटकारा मिलता है, ये विश्वास आप अपने अंदर पैदा नहीं कर सकते अपने बल से, ये स्वर्ग से वरदान है। हालेलुया। तो अगर विश्वास नहीं है आपके अंदर, यू आर द चाइल्ड ऑफ द डेवल, आप शैतान की औलाद है। परमेश्वर के पुत्र के अंदर विश्वास होगा और वो विश्वास से भरा होगा। पहला यूहन्ना 3:20-22, पहला यूहन्ना 5:14-15। 17वीं बात सुने शैतान के पुत्रों की, जिनके अंदर पवित्र आत्मा की भरपूरी नहीं होगी, अंदर पवित्र आत्मा का वास नहीं होगा उनके, वो शैतान के पुत्र है। पढ़िए पहला यूहन्ना 3:24, पहला यूहन्ना 4:4, पहला यूहन्ना 4:13। पढ़ लीजिए तीनों हवाले, पहला यूहन्ना 3:24, पहला यूहन्ना 4:4, पहला यूहन्ना 4:13। तीन रेफरेंस है, तीन गवाहियां बताती हैं, जिनके अंदर पवित्र आत्मा की हजूरी वास नहीं करती गहराई से, वो परमेश्वर की नहीं, शैतान की औलाद है। हालेलुया। अब मैं आपको देना चाहता हूं अगला वचन, 18वां पॉइंट, बीइंग ऑफ द वर्ल्ड एंड हैविंग फेलोशिप विद इट। पहला यूहन्ना 4:5 पढ़ लीजिए, पहला यूहन्ना 4:5। ये कौन लोग हैं जो संसार से दबा के प्यार करते हैं, संसार के जैसे दिखाई देते हैं, संसार के रीति रिवाज, संसार के सारे काम करते हैं, जैसे संसार शरीर की वासना के पीछे, लस्ट ऑफ द फ्लैश, लस्ट ऑफ द आई, प्राइड ऑफ लाइफ, तीन चीजों के पीछे भाग रही है दुनिया। ऐसे ये लोग भी आंखों की अभिलाषा, ये शरीर की अभिलाषा और जीविका का घमंड, तीनों के पीछे भागते हैं। संसार की लस्ट, संसार की भोग विलास की कामना का पीछा करते हैं प्रतिदिन दौड़ दौड़ के, दुनिया और दुनिया की चीजें इकट्ठा करना चाहते हैं, संसार और जो कुछ संसार में, उससे प्यार करते हैं। क्या लिखा है यहाँ पे? यहाँ पे लिखा है, जो जगत के बनते हैं और जगत से प्यार रखते हैं। पहला यूहन्ना 4:5, पहला यूहन्ना 4 का, वो परमेश्वर के पुत्र नहीं है, वो शैतान के पुत्र है। हालेलुया।
अब मैं 19वीं बात आपको बताना चाहता हूँ शैतान के पुत्रों की, क्या है। Having no personal acquaintance with God or knowledge of eternal life, जिनके अंदर अनंत जीवन का ज्ञान नहीं और जिनका परमेश्वर के संग कोई व्यक्तिगत संबंध नहीं है, जिनका परमेश्वर के संग व्यक्तिगत रिश्ता नहीं है और जिनके अंदर परमेश्वर का ज्ञान नहीं है, वो शैतान की औलाद हैं, चिल्ड्रन ऑफ द डेवल, परमेश्वर के पुत्र नहीं हैं। पढ़ लीजिए पहला यूहन्ना 4:7-10 तक, पहला यूहन्ना 4:7-10, पहला यूहन्ना 5:10-13, पहला यूहन्ना 5:20-21 वचन, तीन हवाले, पहला यूहन्ना 4:7-10, पहला यूहन्ना 5:10-13, पहला यूहन्ना 5:20-21 वचन। हालेलुया, ये प्रभु को नहीं जानते ना ही इनके अंदर अनंत जीवन का ज्ञान है। हालेलुया। और 20वीं बात सुने शैतान के पुत्रों की, मेकिंग नो कन्फेशन ऑफ जीसस, वो यीशु मसीह को अपने मुंह से कभी अंगीकार नहीं करते, दिल में नहीं होता वो उनके और अपने होठों से अंगीकार नहीं करते वो। पहला योना 4:14-18, ये शैतानी आत्मा है, जगत की आत्मा है, अंधकार के राजा की आत्मा है। हालेलुया, दुष्ट आत्मा है, और जो दुष्ट आत्मा के बीच से जन्मे हैं वो परमेश्वर की औलाद नहीं है। मेकिंग नो कन्फेशन ऑफ जीसस, यीशु मसीह को अंगीकार नहीं करते। पहला योना 4:14-18, पहला योना 4:14-18। और अब मैं आपको बताता हूँ 21वीं बात शैतान के पुत्रों की, कौन है शैतान के पुत्र, जिनके ऊपर दुनिया राज करती है, वो दुनिया पे राज नहीं करते, दुनिया उनके ऊपर राज करती है। हालेलुया, पहला योना 5:4-6, पहला योना 5:4-5 पढ़ लीजिए, पहला योना 5:4-5, इनके ऊपर जगत राज करता है, ये संसार, संसार की वासनाओं पे कभी जयवंत नहीं हो पाते, ये शैतान के पुत्र हैं। तो भाई और बहनों, ज्योति की संतान में और अंधकार की संतान में ये 21 भेद हैं। यूहन्ना ने अपनी पत्री को डिवोट किया इन बातों को मार्क करने के लिए, क्योंकि प्रेरित यूहन्ना के समय 5 झूठी शिक्षाएं थी, जिनके ऊपर मैंने आपको मैसेज दिया हुआ पहले 5-6 महीने पहले, 5 फॉल्स डॉक्ट्रिन्स दैट जॉन द अपोसल कन्फ्रंट्स रिफ्यूट्स एंड ही डिसमेंटल्स देम। हालेलुया। तो भाई और बहनों, अपना जीवन परखें, आप किस पथ पे चल रहे हैं, कौन कौन से फल आपके जीवन में पैदा हो रहे हैं। हालेलुया, अपना जीवन प्रभु को अर्पण करें। हालेलुया, आइए हम प्रार्थना करें। लॉर्ड, आई प्रे फॉर जेमाइमा जॉर्ज, फॉर हर फादर्स बिजनेस एंड फॉर हर फैमिली। आई प्लीड द ब्लड ऑफ द लैम, आई प्लीड द ब्लड ऑफ द लैम ओवर साहिल ब्रदर फ्रॉम पाकिस्तान, ओवर जसवीर सिंह सुरिंदर, ओवर डियर ब्रदर रमन खान एंड रीना खान इज वाइफ एंड इज डॉटर्स एंड मदर। लॉर्ड, आई प्रे दैट यू टच राकेश कुमार। खुदावंद, राकेश कुमार दुनिया और दुनिया की चकाचौंध से प्यार ना करे, राकेश भाई पैसे का प्रेमी ना हो, यीशु मसीह तेरा प्रेमी बने, टच इज लाइफ। खुदावंद, लॉर्ड, आई प्रे फॉर आशीष बख्श, दैट योर हैंड बी अपॉन हिम। आई प्रे फॉर मलकियत गिल, दैट यू टच हिम एंड ब्लेस हिम एंड हिज हाउस होल्ड। लॉर्ड, आई प्रे फॉर मीनू सूद, फॉर योर अनॉइंटिंग, फॉर योर प्रेजेंस एंड ब्लेसिंग, फॉर द हीलिंग अनॉइंटिंग टू रेस्ट अपॉन देम। आई प्रे फॉर अनीता रानी, लॉर्ड, दैट यू ब्लेस हर, anoint her, I pray, Lord God. I pray for Geeta and I pray for Pralad, Suzal, her children, her family. I plead the blood of the Lamb, Lord Jesus. Hallelujah. Jesus of Nazareth, I pray for Raman Kumar. Bless brother Raman Kumar. Bless his ministry. Bless his wife and children, I pray, Lord. Lord Jesus, hallelujah. I pray for Lalita Rasman. I pray for your hand, your anointing to rest upon her. Lord, I pray in the name of Jesus of Nazareth. Father, there are many that are online.
Brother Lalit Mehra, you bless him, bless his household. Manjeet Masih, you bless him and bless his household, Lord. Lord, I pray for Tanuja Seth. And I pray for Santosh Khanna. I plead your blood, Lord, over your people. Anoint them, bless them, cover them under your blood. Hallelujah. I pray for Manisha Singhi and her household. I plead your blood. I cover them under the anointing of the Holy Spirit. I pray for Sonu, that your hand be upon him, that your anointing would rest upon him. Lord, bless Lalit Mehra. Bless his daughter and his son. Bless his wife. Lord, I pray for his in-laws, that they would get to know you, and his father and mother. And Lord, that your spirit will move upon the hills where he was born. Lord, where the land of his ancestors is, Lord God. Hallelujah. Prabhu, hum tera dhanyavaad karte hain. Tere jalali naam ki mehma karte hain. Khudavan, jitne log online hai, ek ek ko tere khoon mein chipata hoon. Khudavan, main prarthana karta hoon Rajesh Kumar ke liye. Brother Ratan ke boss ke liye prarthana karta hoon, Khudavand. Hallelujah. Aur Khudavand, unki wife ke liye, Yeshu Masih tera khoon kaam kare. Ratan ji ke ghar mein, Khudavand, unke parivar mein, tera khoon kaam kare. Unke betiyon ko, Khudavand, tere lahu mein chipate hain. Khudavand, Yeshu Masih, Amiya Bindu Gupta ko tere lahu mein chipata hoon, Mahesh Kumar ko, Monica Sabharwal ko, Khudavand, ग्रोवर सबरवाल फैमिली को तेरे लहू में छिपाता हूँ. खुदावंद, कथूरिया फैमिली को तेरे लहू में छिपाता हूँ. खुदावंद, यीशु नासरी, तेरा खून छिड़कता हूँ. हालेलुया. खुदावंद, अभिषेक सूद को तेरे ब्लड में छिपाता हूँ. तेरा खून काम करे. खुदावंद, उनकी प्रॉपर्टी के इर्द गिर्द तेरे खून का बाड़ा बांधता हूँ, यीशु मसीह. हालेलुया. खुदावंद, लॉर्ड, आई प्रे फॉर ललिता रसमंस फैमिली, लेट योर हैंड बी अपॉन देम इन द नेम ऑफ जीसस. लॉर्ड, लेट योर स्पिरिट मूव in the life of Abhishek Sood and in his entire household. Let the blood of the Lamb flow, Lord Jesus of Nazareth. Hallelujah. Lord, I pray in the name of Jesus of Nazareth, Father, for all the folks that we ministered unto in Delhi, and that Brother Lalit is ministering, Brother Raman is ministering. Let your hand be upon them. Ravan, hume apne lahu ke saaye ke niche rakho. Amarjeet Kaur ko Jalandhar se tere lahu mein chipate hain. Darshan Singh ko tere lahu mein chipate hain. Lord, I pray for Vinita Chopra and Hitesh Chopra from Australia. I plead your blood over them, Lord, over their household. I pray, Father, Lord, in that judicial litigation, you will make Hitesh Chopra prevail by the power of the Holy Spirit. Help him, Lord. Lord, I pray for Anu Sood. I bless her, Lord, that congregation of Mr. Malhotra. I pray for all of them. Lord, that congregation of Diana Daniel and her husband. Lord, I plead the blood of the Lamb. Tere khoon ko chidakta hoon. Delhi ki sevakai pe tera lahu chidakta hoon. Aaj hum jahan ja rahe hain, Khudavand, Khudavand, hum apne yatra pe tera lahu chidakte hain. Firozpur ki is meeting ke upar tera khoon chidakte hain. Tera naam uncha ho, Khudavand. Tera jalali naam mehma paaye. Yeshu Masih, tere naam ko jalal dete hain. Hallelujah. Yes, we'll be live from Firozpur. Tanuja Seth ji, थैंक यू जीसस. तेरा धन्यवाद खुदावन. तेरे नाम की महिमा हो यीशु मसीह. आपके जलाली नाम में इस प्रार्थना को हम मानते हैं. आमीन. काइंडली प्रे फॉर अस. हमारे लिए भी प्रार्थना कीजिएगा. और यीशु मसीह का नाम आप सबके जीवन में ऊंचा हो. सबको जय मसीह.